हेलो गाइस व्हाट्सअप, कैसे हो आप लोग। स्वागत है आप लोगों को नए वीडियो में। देखो गाइस कितना सुंदर सब गन्स एंड इक्विपमेंट्स है। सो गाइस पहले देखो मेरे पास है एक स्मॉल बॉल बुलेट पिस्तौल। देखो गाइस एक ब्यूटीफुल बॉल बुलेट पिस्तौल है। इसका ये लोडर है और इधर देखो इसका ट्रिगर है। वाओ, इधर देखो गाइस इसका बॉल है इसमें। ओ बहुत ही पावरफुल है। सो गाइस एक शॉट हम दूर में करते हैं, थोड़ी दूर। वाह ब्यूटीफुल है ये बॉल बुलेट पिस्तौल। इधर देखो गाइस एक बाइनोकुलर है, एक आर्मी शेड ब्यूटीफुल प्लास्टिक बाइनोकुलर। और इधर देखो गाइस एक प्लास्टिक ग्रेनेड ब्यूटीफुल है। और इधर है एक वॉकी टॉकी, ये भी बहुत ब्यूटीफुल है। एंड हियर इज अ हैंडकफ, एक ब्यूटीफुल हैंडकफ है। वाओ, एंड इधर देखो गाइस एक रिवॉल्वर है, एक बहुत ही ब्यूटीफुल रिवॉल्वर। वाओ। सो गाइस इसमें हम डर्ट बुलेट मारेंगे। असल में एक सॉफ्ट बुलेट गन है, लेकिन इसमें डर्ट बुलेट मार के देखते हैं कि ये काम करता है कि नहीं। वाह काम करता है, लेकिन इसमें गाइस सॉफ्ट बुलेट मारते हैं। सॉफ्ट बुलेट लगा के गाइस मैं करने जा रहा हूँ शूट। वाह ब्यूटीफुल। एंड फाइनली गाइस मैं दिखाऊंगा एक ब्यूटीफुल शॉटगन विथ अ स्कोप। वाह, एक डर्ट बुलेट गन है मेरे पास। डर्ट बुलेट है, मैं डर्ट बुलेट लगा के दिखता हूँ कि ये काम करता है कि नहीं। सो गाइस चलो शूट करके देखते हैं। वाह ये काम करता है और बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से ये वर्क करता है। सो गाइस चलो गाइस फिर से एक बार शूट करते हैं इससे। वाओ ऑसम ऑसम। सो गाइस दैट्स ऑल फॉर टुडे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना गाइस, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर देना गाइस। लव यू गाइस, बाय बाय।